वेलकम टू स्टारबीम किड्स। द मोर यू लर्न द ब्राइटर यू शाइन। आज हम सीखेंगे 20 फार्म एनिमल्स के नाम और उनके क्यूट बेबीज के बारे में। चलो शुरू करें। बच्चों, बतख को इंग्लिश में डक कहते हैं। इसके बच्चे को डकलिंग कहते हैं। बतख पानी में तैरने और क्वैक क्वैक की आवाज करने में माहिर होती है। बच्चों, बटेर को इंग्लिश में क्वेल कहते हैं। इसके बच्चे को चिक कहते हैं। बटेर छोटे होते हैं और इनकी तेज दौड़ने की क्षमता होती है। बच्चों, ऊंट को इंग्लिश में कैमल कहते हैं। इसके बच्चे को काफ कहते हैं। ऊंट को रेगिस्तान का जहाज कहते हैं क्योंकि ये बिना पानी के कई दिन रह सकता है। बच्चों, मोर को इंग्लिश में पीकॉक कहते हैं। इसके बच्चे को पीचिक कहते हैं। मोर अपने खूबसूरत पंख फैलाकर बारिश में नाचता है। बच्चों, बैल को इंग्लिश में ऑक्स कहते हैं। इसके बच्चे को काल्फ कहते हैं। बैल खेत जोतने और भारी सामान खींचने में ताकतवर होता है। बच्चों, ईमू को इंग्लिश में ईम्यू कहते हैं। इसके बच्चे को चिक कहते हैं। ईमू उड़ नहीं सकते लेकिन बहुत तेज दौड़ सकते हैं। बच्चों, गिलहरी को इंग्लिश में स्क्वायरल कहते हैं। इसके बच्चे को किट कहते हैं। गिलहरी पेड़ों पर चढ़ती है और मेवे व अखरोट जमा करती है। बच्चों, गाय को इंग्लिश में काऊ कहते हैं। इसके बच्चे को काल्फ कहते हैं। गाय हमें दूध देती है और बहुत शांत स्वभाव की होती है। बच्चों, भैंस को इंग्लिश में बफेलो कहते हैं। इसके बच्चे को कैल्फ कहते हैं। भैंस काले रंग की होती है और खेतों में मेहनत करने में मदद करती है। बच्चों, भेड़ को इंग्लिश में शीप कहते हैं। इसके बच्चे को लैम्ब कहते हैं। भेड़ के शरीर पर मुलायम ऊन होती है जिससे स्वेटर बनते हैं। बच्चों, बकरी को इंग्लिश में गोट कहते हैं। इसके बच्चे को किड कहते हैं। बकरी दूध देती है और पहाड़ों पर आसानी से चढ़ जाती है। बच्चों, घोड़े को इंग्लिश में हॉर्स कहते हैं। इसके बच्चे को फोल कहते हैं। घोड़ा तेज दौड़ने और लोगों को सफर कराने में माहिर होता है। बच्चों, गधे को इंग्लिश में डोंकी कहते हैं। इसके बच्चे को फोल कहते हैं। गधा बहुत मेहनती होता है और सामान ढोने में मदद करता है। बच्चों, सुअर को इंग्लिश में पिग कहते हैं। इसके बच्चे को पिगलेट कहते हैं। सुअर की नाक गोल होती है और ये मिट्टी में खेलना पसंद करते हैं। बच्चों, हंस को इंग्लिश में गूस कहते हैं। इसके बच्चे को गॉसलिंग कहते हैं। हंस पानी में तैरते हैं और लंबी गर्दन के लिए मशहूर हैं।
बच्चों, खरगोश को इंग्लिश में रैबिट कहते हैं। इसके बच्चे को किट कहते हैं। खरगोश के लंबे कान होते हैं और ये गाजर खाना पसंद करते हैं। बच्चों, कुत्ते को इंग्लिश में डॉग कहते हैं। इसके बच्चे को पप्पी कहते हैं। कुत्ता वफादार दोस्त होता है और अपने मालिक की रक्षा करता है। बच्चों, कबूतर को इंग्लिश में पाइजन कहते हैं। इसके बच्चे को स्क्वाब कहते हैं। कबूतर उड़ने में तेज होते हैं और घर का रास्ता आसानी से ढूंढ लेते हैं। बच्चों, टर्की को इंग्लिश में टर्की कहते हैं। इसके बच्चे को पोल्ट कहते हैं। टर्की की बड़ी रंगीन पूंछ होती है और ये गॉबल गॉबल आवाज निकालते हैं। बच्चों, गिनी मुर्गी को इंग्लिश में गिनी फाउल कहते हैं। इसके बच्चे को कीट कहते हैं। गिनी मुर्गी रंग बिरंगे धब्बों वाली होती है और खेत में कीड़े पकड़ती है। वाह बच्चों, आज हमने 20 फार्म एनिमल्स और उनके क्यूट बेबीज के बारे में सीखा। अपना फेवरेट एनिमल कमेंट में जरूर बताना। और हाँ, लाइक, सब्सक्राइब और स्टार बीम किड्स के साथ हर दिन कुछ नया सीखना मत भूलना।